बेटा तू ऐसे क्यों सो गई है? उठना बेटा। दादी देखो ना मेरी चीकू को क्या हो गया है। क्या हुआ चीकू बिटिया को? चल मैं देखती हूँ। मैं बहुत देर से उसे जगा रही हूँ लेकिन वो कुछ नहीं बोल रही। अब चीकू बिटिया इस दुनिया में नहीं रही। दादी अब झूठ कह रही है। मेरी बेटी मुझे छोड़ के नहीं जा सकती है। चीकू तू मेरे साथ मजाक कर रही है ना? उठ जाना बेटा। मम्मा क्या हुआ? मम्मा क्यों रो रही हो? मेरा दिल कह रहा था तेरे को कुछ नहीं हुआ है। तुम तो खाना लाने गई थी ना, क्या लाई मेरे लिए मम्मा? मैं तेरे लिए बहुत सारे खाने लेके आई हूँ। देख सारे फल तेरे पसंद के हैं। अच्छे से खा ले मेरा सोना। तुम भी तो 2 दिन से भूखी हो। लो मम्मा खा लो ना तुम भी। पहले तू खा लेना फिर मैं खा लूंगी। प्लीज मम्मा खा लो ना। ठीक है बाबा खा लेती हूँ। मेरी मम्मा वर्ल्ड की बेस्ट मम्मा है। और आप सबकी मम्मा कैसी है कमेंट में जरूर बताना और वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करना।